यो व्हाट्सअप गाइस, कैसे आप लोग हो? आज हम लोग खेलने जा रहे हैं राइवल। पिछली दफा इस बंदे ने मुझे हराया था और आज पब्लिक सर्वर में मैं इसे हराऊंगा बेटा। देखो शॉटगन है मूसा के पास। अब मैं मेरे पास थोड़ा सा लाइट लेकिन यार नेट बड़ा गंदा आ रहा है। तू बैठा किधर? इधर है भी नहीं वो इसने मुझे मार दिया बेटे। अब मेरे पास आ चुके हैं ना सारी ओबी नूब नूब मर गया। कॉन्ट्रैक्ट कंप्लीटेड है। लालो भाई नहीं तभी से चल रही है। इसको तो बिजी है ये मेरे भाई बिजी है। जल्दी से दे दे ये दुनिया रोक बैकस्टैप करते हैं ये लगता है तो ऐसे दिखाऊंगा। मर गया सर्वाइवर कर दूंगा तुझे। लाइक इन लोगों से तो प्लेयर नहीं है। इसके पास शॉटगन है ना, सो राइफल होती है इसके पास। ये इसके अगले के बाद ना मैं करूँगा पब्लिक सर्वर का प्राइवेट। हेलो अब मैं फिट्स भी नहीं लेना। ये इसका कोई काम नहीं है तो फिट्स ले लेते हैं। हाँ ये वेपन्स मेरे लिए काफ़ी है मेरे भाई। इजी पीजी है मेरे लिए। ओह शिट यार मैं गलती से मर गया वरना तो भी मैं जीत जाता। स्मोक जनरेटर अब इसको छुपा दूंगा मैं। ये समझ मेरी हेल्थ है क्या मतलब है? बेस्ट को ये ले मैं हो गया आपका 5 मिनट ऑलरेडी हो गए। तो कोमा भैया बन के डेडी किथे आ मैं टूटा मैं आ तू टूटा मैं टूटा है अब हम हारने वाली टीम में आए।
मार दो। ये करो मार। सालन की है यार कौन बंदा है ये? इस मैच के बाद हम लगाएंगे प्राइवेट सर्वर काम में। मर गया फाइनली गेटिंग सबियर। मर गया वो। What is it? तुमने ये तुम्हारे भाई मारना पड़ेगा भाई। मैं प्राइवेट सर्वर में लगूंगा थोड़ी देर बाद। तो मेरे भाई को चला दिया बहुत बुरी तरह। फाइनली डैड हम लोग इनको मार रहे हैं। ध्यान से पीछे रख रहा है तेरे पीछे यार लेवल अप अपने आप लेवल अप हो गया, लेकिन आप लोग बचेंगे नहीं कर दी। फिर मैं प्राइवेट सर्वर में किसके साथ खेलूंगा? ये तो सारे रैंडम प्लेयर हैं। प्राइवेट सर्वर खेलनी है। मैंने आज सोची है बस 10 मिनट के लिए, बस थोड़ी सी हो जाती है, आधी वीडियो हो जाती है, फिर मैं बंद कर दूंगा। हो जाएगी। ये कौन है? ये क्या फैला के रखा हुआ है? ये है किधर? स्टोर में डालूंगा। कोई स्कूल क्यों नहीं जाता? जाएगा तो स्कूल जाएगा। वो हेडशॉट कर दिया। तू जाएगा? हाँ शैडो डेविल। भाई ये व्लॉग होता है 9 मिनट के अंदर अंदर ही खत्म, लेकिन मुझे कोई आइडिया नहीं है। बंद कर।